धरती से विलुप्त हुए 3 सबसे खतरनाक जानवर जिनकी आवाज शायद आपने कभी नहीं सुनी होगी, तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दो, वरना ये डायनासोर आपको खा जाएगा। नंबर 1, स्पिनोसॉरस। ये सबसे बड़ा मांसाहारी डायनासोर था जो पानी और जमीन दोनों में रह सकता था। इसकी लंबाई लगभग 50 फीट और इसका जबड़ा और नुकीले दांत इसे अत्यंत खतरनाक शिकारी बनाते थे। इसकी आवाज ये रही। नंबर 2, मेगालेनिया। ये विशाल छिपकली आज के कोमोडो ड्रैगन की पूर्वज मानी जाती है। ये लगभग 20 फीट लंबी थी और अत्यधिक विषैली मानी जाती थी, जिसकी आवाज कुछ ऐसी थी। नंबर 3, सेबर टूथ टाइगर, जिसे स्मिलोडोन के नाम से भी जाना जाता है। ये आइस एज का एक खतरनाक शिकारी था। इसके बड़े और घातक दांत इसे अत्यधिक खतरनाक बनाते थे। इसकी आवाज बेहद खतरनाक थी।